तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे फिर से एक नए वीडियो में। और आज की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलने वाला है बाइकिंग से रिलेटेड। जैसे मैं असल में कंटेंट बनाना चाहता हूँ वैसे आपको आज कंटेंट मिलेगा। क्यों? क्योंकि आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ पूरी NS 200 की फुल रेस्टोरेशन, जो कि बाइक खड़ी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ बाइक किस कंडीशन में। बाइक तो वैसे डेड कंडीशन में है एकदम, बहुत सारा काम होने वाला है। आपको पहले मैं बाइक दिखाता हूँ फिर आपसे मिलता हूँ। तो ये है वो बाइक, आप ही देख सकते हो कंडीशन इसकी बहुत माड़ी है। हालांकि कैमरा अच्छे कलर कैप्चर कर रहा है, बट आप ही देख सकते हो ये सारा हिला डुला पड़ा है। इसके इंजन पर भी किसी ने पेंट किया हुआ है, हालांकि ये भी सारा साफ़ करना है, इसको जेन्युइन कर देना है। ये आप देख पा रहे हो सारा प्लास्टिक इसका अलग हो रखा है। ये देखो कितनी गंदी वाली फुटरेस्ट लगाई हुई है, हालांकि पता नहीं किसको ऐसे पसंद आ जाता है। और इसके ये ब्रेकिंग का भी काम होने वाला है, किसी ने जुगाड़ पानी कर रखा है। आप ही देख सकते हो नीचे ये है इसका जेन्युइन वाला। तो इसका ये कैलिपर भी इसका कंप्लीट नया डलने वाला है। बैक का साइड आप देख सकते हो, टायर भी काफ़ी माड़ी कंडीशन में है। ये सारा कुछ पेंट होने वाली है इसकी। ये फुल फेयरिंग जितना भी है, चैन सेट भी इसका नया डलने वाला है। बाइक ऑलमोस्ट पूरी डेड कंडीशन में आप ये देख सकते हो। पूरा इसके साथ खिलवाड़ हुआ पड़ा है, कितना गंदा इसके साथ कलर किया गया है, जो कि ऐसा नहीं चाहिए था। तो ये सारा खोल के सही करने वाले हैं। आप ये देख सकते हो कितना गंदा तरीके से जिस किसी ने भी काम किया है। तो ये सारा कुछ इसका सेट होने वाला है। ये सारा कुछ पेंट करवाएंगे। बाइक अभी स्टार्ट की कंडीशन में नहीं है। आप ये देख सकते हो फ्रंट वाला टायर भी इसका ख़त्म ही है ऑलमोस्ट। इसमें ट्यूब डाल रखी है, ज़रूरी है किसी छपरी नहीं यूज़ करी है। ये देख सकते हो आप, ये सामने NS लिखवा रखा है। अगर ये इस पर NS नहीं लिखवाता तो क्या पहचान नहीं होती इसकी। ये देखो कितनी गंदी ये लग रहा है, हालांकि पता नहीं इनको कैसे सेटिस्फेक्शन मिल जाता है। ये देखो यहाँ नंबर लिखवा रखा है, हालांकि लिखा भी नहीं गया। ये सारा इसका हिल रहा है, पता नहीं ये सारा ऐसे उल्टा सीधा कलर किया गया है। ये देख सकते हो ऐसे छूट जाएगा हाथ से। पता नहीं लोगों को कैसे सेटिस्फेक्शन मिल जाता है इन सारी चीज़ों से। सारा चीज़ इसका दोबारा से सेट होने वाला है। गियर लीवर की भी कंडीशन, वैसे तो अभी इंजन इसका उतरेगा सारा, इंजन में भी काम होगा काफ़ी। ये देख सकते हो कहाँ कहाँ इसमें कपड़े घुसे हुए हैं। और पहचान करवाने के लिए यहाँ रेडिएटर पे भी NS लिखवा दिया है, कहीं ऐसा ना हो कि इसको कोई पहचाने ना कि NS है या कौन सी है। ये देखो कैसे कैसे बोल्ट लगाए हैं, बोल्ट टाइट भी नहीं है, शायद लूज़ है। क्या करते हैं यार ये लोग। ये सारा देखो क्या खिलवाड़ किया हुआ है इसके साथ, बेल्ट कर दिया इसकी, क्या ज़रूरत थी बताइए। चलो अब खोलते हैं, खोल के आपको दिखाता हूँ थोड़ा ज़रा। और ये जो पीला कलर पूरी बाइक पर हो रखा है, इसका ओरिजिनल कलर नहीं है। आप ये देख सकते हो किसी ने अपने हाथ से किया है। और ये रबड़ वगैरह सारी, ये आप देख सकते हो ये रबड़ भी सारी कुछ पीला कर दिया है। मुझे तो लगता है ये ब्रुश वगैरह से ही कर दिया है किसी ने कलर। आप ये देख सकते हो सारे बोल्ट भी पीले कर दिए हैं। और इस पर तो ऐसा कलर किया गया है कि साथ के साथ इसको भी पीला कर दिया है। पता नहीं किस महान पेंटर ने किया था, ये उस्तादी इसके साथ भरपूर की गई है। आप भी देख सकते हो। और इंडिकेटर लगाए होंगे इसमें दिल वाले से कहने का मेरा मतलब है ये जो है फर्जी वाले इंडिकेटर। और उसी की वजह से ये सारी वायरिंग काट दी है। पता नहीं कौन लोग ऐसे होते हैं जो वायरिंग में एकदम कट लगा देते हैं, अच्छी वाली बाइक को बेकार कर देते हैं। इतनी अच्छी मशीन का क्या हाल कर रखा है आप भी देख सकते हो। बोल्ट भी कोई पूरा टाइट नहीं है, कितना सोल्यूशन लगाया है। तो ये अभी सारा काम इसका होने वाला है। तो अभी ऑलमोस्ट पूरी बाइक खुल चुकी है, आप देख ही सकते हो। इंजन ये बाहर रखा है, सारा कुछ काम इसमें बहुत कुछ होने वाला है। इसके अंदर बोल्ट टूट चुके हैं, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बोल्ट भी खुलते खुलते टूट गए हैं। और ये सारी इसकी ये लीकेज भी हो रही थी, ये लीकेज सारी इसकी बंद करनी है। इसके ये जो ऊपर वाले चारों बोल्ट हैं इसके चूड़ियाँ बननी है, स्लिप है, फुल टाइट नहीं है, इस वजह से भी लीकेज हो रही थी। और टाइमिंग चैन भी इसकी चेंज होनी है, प्लग वगैरह ये सारा कुछ आप ये देख ही सकते हो। अभी ये सारा अगला हिस्सा भी सारा कुछ खोलना है कुछ ही देर के बाद, तो खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। एक चीज़ पर और थोड़ा गौर फरमाइएगा, ये क्या लिखा हुआ है, पेन इन इज़ लव। सबसे पहली बात तो जिस किसी ने लिखा है उसकी इंग्लिश को बहुत बड़ा वाला ऊंचा वाला सलाम। और बाकी शायद इसे दर्द से इतना ज़्यादा प्यार है तभी इसने बाइक को इतना ज़्यादा दर्द दिया है और ये खिलौने जैसी फुटरेस्टें लगवाई हैं। बाकी होते हैं कुछ लोग ऐसे भी जिन्हें पेन इन इज़ लव होता है एक्चुअली। तो ऐसी इंग्लिश के लिए दो शब्द ज़रूर कमेंट में लिखिएगा। और ये टायर भी उल्टा डाल रखा है, इसका ये साइन आप देख सकते हो, पीछे को जा रहे हैं, हालांकि आगे को जाना चाहिए, बट क्या ही समझाएं, कोई बात। तो इंजन का काम भी फाइनल हो चुका है और इसका रंग भी उतारने की पूरी कोशिश चल रही थी, बट इतना उतारने के बाद एहसास हो गया कि ब्लैक ही सही है। ये तो उससे भी गया गुजरा लग रहा है, तो अब इसको वापस से ब्लैक ही कर देंगे चमचमाता हुआ। बस यही अपडेट था। तो अभी आप देख सकते हो इसका ये फ्रंट वाला भी सारा कुछ पैनल खोल लिया गया है। अभी ये फ्रंट वाला मडगार्ड और खोलना है, क्योंकि इसको शोकर भी रिपेयर करने हैं और मडगार्ड भी थोड़ा इसका पेंट होगा। अभी मैं लाइट की हालत दिखा देता हूँ आपको।
ये देख सकते हो लाइट कंप्लीट निकाल दी, इसका सामने का वाइजर खोल दिया गया है। ये है इसका साइड वाले पैनल भी। तो बहुत देर मगजमारी करने के बाद ये सारा अब इसका तामझाम अलग कर दिया गया है, बिल्कुल एक एक पार्ट अलग कर दिया गया है। और ये बाइक पहले पेंट है और किसी ने ऐसा पेंट किया है कि इसके नट बोल्टों तक पर पेंट मार दिया, पता नहीं क्या ब्रुशरी किया था क्या, आप भी देख सकते हो। तो अभी मैं सारा खोल के बारीकी सफाई के साथ इसको पेंट करवाने वाला हूँ। इतना ही अपडेट। तो अभी का सीन ऐसा है कि कूलेंट टेम्परेचर सेंसर भी आ गया है, आपने देख लिया होगा कि वो ख़राब था, फ़ैन ऑन नहीं हो रहा था। और इसका ब्रेक लीवर भी ले आया हूँ। ब्रेक लीवर में क्या परेशानी थी मैं आपको दिखाता हूँ कि ब्रेक लीवर किसी ने ये पल्सर 150 वाला लगाया हुआ है, आप भी देख सकते हो कि कितना इससे ये दूर जा रहा है। और ये छोटा भी है लीवर लंबाई में, हालांकि यहाँ तक आता है जो इसका NS वाला होता है। तो ये भी मैं इसलिए ले आया हूँ, ये मैंने आपको दिखाया नहीं था। और साथ के साथ इसका हैंडल का ये ट्यूब भी लेके आया हूँ। अब हैंडल का ट्यूब में क्या परेशानी भी थी वही मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हैंडल का ट्यूब आपको ये देखकर एहसास हो रहा होगा कि यहाँ से हल्का सा बैंड है, तो ये भी चेंज करना है। एंड इसका ब्रेक का कैलिपर भी कंप्लीट में ले आया हूँ, वही मैं आपको दिखाता हूँ। और कितने का पड़ा यही मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये रहा ब्रेक कैलिपर, जिसकी की MRP है 2013 नहीं है। और आप ये देख सकते हो ब्रेक कैलिपर, और ये कंप्लीट ही आता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऊपर कैलिपर मिल गया, इसके साथ का ये होल्डर भी कंप्लीट ही मिलता है, आप ये देख सकते हो। तो बजाज की सबसे ख़ास बात मुझे ये लगती है कि पार्ट्स का सारा मिल जाता है। और ये स्विच है मेन स्विच, तो ये भी मैं ले आया हूँ। तो बट अभी भी इसकी जितने भी बॉडी पैनल है ये सारे पेंट के लिए नहीं गए हैं, अभी भी यहीं पर पड़े हैं, आप ये देख सकते हो। और इसको भी पेंट करना है तो इसके लिए स्प्रे लाना है, वो ले आते हैं मार्केट से जल्दी। तो ये सारे बॉडी पैनल शायद आज शाम तक चले जाएंगे पेंट होने के लिए। ये सारा कुछ पड़ा है, ये भी पेंट होना है। तो जैसे ही पेंट रह जाता है तो उसको दे देते हैं। बट फिलहाल मैं इसका और इसका चैन सेट भी ले आया हूँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हो कि इसका चैन सेट भी आ गया है। और चैन सेट बजाज का जेन्युइन नहीं है, रोलन का है। बट रोलन ने भी हिंदुस्तानियों का बहुत दिल जीता है। जेन्युइन के बाद रोलन ही आता है जिस पर कि विश्वास है। तो ठीक है, फिर अभी इसको सारे को फिट कर देते हैं। अभी तो वैसे बॉडी पैनल पेंट वेंट गाड़ी तो आज कंप्लीट नहीं होगी, गाड़ी को कंप्लीट होने में अभी बहुत टाइम लग जाना है। बट अभी आप ये देख लो ये किस कदर टेढ़ा था, ये है पुराना वाला और ये नया वाला, आपको ये फ़र्क दिखाई दे ही रहा होगा। इसकी वजह से भी बाइक एक तरफ को भाग रही थी, अजीब सा लग रहा था काफ़ी। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको दोबारा से दिखाया जाए। अच्छा शायद नहीं दिखा पाया मैं, इसलिए दोबारा से दिखाया गया है ऑनेस्टली। तो अभी का अपडेट ऐसा है कि ये जो क्लच कवर है, आर्च कवर, इसको हम पेंट करने वाले हैं। और साथ ही साथ मैग्नेटो कवर को भी पेंट करना है। इधर की अभी सफाई नहीं हुई है, इधर की भी सफाई करेंगे। बट इधर की जब सफाई हो गई है तो मैं सोच रहा हूँ कि पहले इधर स्प्रे कर दूँ। तो अभी आप देख बॉस, तो ज़रा ये चेक करें आप, अभी कहिएगा कैसा रहा, अच्छा रहा एक राउंड और। ओके, तो ये चेक करें बॉस, एकदम क्लीन हो चुका है, आप भी देख ही सकते हो। और इसको ऐसे ही नहीं छोड़ने वाले हैं, इसके जो बोल्ट हैं अलग अलग एक एक करके खोल के इसको पेट्रोल से धोकर लगाने वाले हैं ताकि इसको ये जेन्युइन लगे। और ये भी साथ ही साथ मैंने देखो ये ऑयल लेंस भी पेंट हो गया इस पर, तो ये ऑयल लेंस निकाल कर और ये लोग इसको पेट्रोल से धोकर लगाएंगे ताकि इसका रंग हट जाए। और ये नट बोल्ट भी इसके खोल के पेट्रोल से धोकर लगाएंगे ताकि जेन्युइन हो जाए। और अभी बाइक के हैंडल के साथ भी ऐसा ही कुछ होने वाला है, आप ये देख सकते हो। ये थोड़ा थोड़ा रंग डैमेज हो रहा है तो इसको क्लीन करके अभी इसको खोलने वाला हूँ थोड़ी बहुत देर में। तो इसको खोल के मैं इसको भी पेंट करने वाला हूँ ताकि इसमें थोड़ी सफाई आए। बस इसके ही बोल्ट बट ये धोने पड़ेंगे पेट्रोल से, ये क्योंकि बोल्ट भी अगर पेंट हो जाएंगे तो बहुत गंदी सी लगेगी। तो एक एक बोल्ट खोल कर ये धोना पड़ेगा ताकि जेन्युइन लगे। अभी इसका बिल्कुल काम कच्ची है, अभी देख सकते हो एक एक बोल्ट खोल के साफ़ कर दिया गया है और ऑयल लेंस भी साफ़ कर दिया है। अब इसको बाइक पर लगाते हैं। फेयरिंग अभी तक नहीं गई है पेंट के लिए, पर जल्दी जाने वाली है। अभी इंजन बाइक में वापस से लगा दिया गया है, रेडिएटर वगैरह का भी सिस्टम नहीं लगाया है, आप देख सकते हो सारी फिटिंग रह गई है। तो ये रेडिएटर वगैरह लगाया था और इसको देखकर दिल में आया कि ये आपको दिखाया जाए किस कदर गंदे बंदे ने ये रखी है कि बताइए।
टेप नहीं लगवाया गया, पिन नहीं लगवा दी, इसको भी कर देंगे सही। बाकी का ये जो काम है पेंट पुंट वाला ये सारा हो जाएगा। मैंने सोचा कि क्यों ना इंजन में काम नहीं होने वाला है ज़्यादा, तो इंजन को फिट कर दिया जाए। बिना वजह खुला पड़ा है सारा बिखरा हुआ सामान, तो कुछ समेटा जा सके। तो बाकी ये पेंट पुंट का तो काम अभी थोड़ा सारा टाइम लग जाएगा, बट इसके शोकर भी रिपेयर करने हैं और टायर भी मैं ले आया हूँ। प्रोफाइल तो वही मैं आपको दिखाता हूँ। ये सारा लगा दिया गया है, फिल्टर बॉक्स वगैरह, कार्बोरेटर वगैरह आप भी देख पा रहे होंगे। तो अभी आप ये देख सकते हो कि रेडिएटर वगैरह सारा काम मैंने फाइनल कर दिया है। इंजन से जितना भी जुड़ा हुआ था, तो मैं सोच रहा हूँ अभी शाम होने में काफ़ी टाइम है, तो इसका तब तक नया चैन सेट डाल देता हूँ। आप लोगों को पता है कि चैन सेट भी इसका डलने वाला है। नया चैन सेट डाल देता हूँ और इसका टायर पलट कर डाल देता हूँ, ये उल्टा डाल रखा है। और ये कैलिपर चेंज कर देता हूँ। तो इसकी प्लेट जो है ये भी किसी ने दूसरी बाइक की लगा रखी है जुगाड़ पानी करके, तो इसकी प्लेट भी मैं लेके आया, तो वो प्लेट भी डाल देता हूँ। तो इसका ब्लॉग बनाने में शायद ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसी वजह से आपको इसको फाइनल करके ही मैं आपको दिखाता हूँ। अभी आप देख सकते हो चैन सेट तो नया डाल दिया गया है, कैलिपर भी नया डाल दिया है अभी, पर पूरी तरह सेट नहीं हुआ है। अभी देख सकते हो पाइप खुला पड़ा है, क्योंकि रात काफ़ी हो गई, लाइट भाग गई है, आपको दिख ही रहा होगा। लाइट ने धोखा दे दिया है और ये प्लेट भी थोड़ा सा परेशान कर रही है। क्या परेशान कर रही है आप देखिएगा ज़रा, इधर से दिखाया जाएगा दूसरे से। तो इसको अभी बाकी कंप्लीट सुबह करेंगे। टायर भी मैंने पलट कर डाल दिया है, अभी देख सकते हो। अभी इसका निशान ये देख सकते हो, इसका रोटेशन का निशान फ्रंट में जा रहा है, पहले बैक में जा रहा था जो कि उल्टा था। और चैन तो सेट कर दी है, बट शायद मुझे लगता है कि भैया एक बार और खोलना पड़ेगा। कोई बात नहीं, अभी तो फिलहाल अब इसको यहीं रोकते हैं, बाकी इसका काम सुबह आगे बढ़ाएंगे। नेक्स्ट डे। तो आज है डे 3। आप भी देख सकते हो इसका फ्रंट वाला फेंडर भी खोल दिया गया है, टायर भी खोल दिया गया है, और आधा अधूरा काम रह गया था वो भी कंप्लीट कर दिया गया है। आप भी देख सकते हो। तो अभी जो है इसका मैं टायर भी चेंज करने वाला हूँ। ये आप देख सकते हो 100 90 70 का डला हुआ है इसमें। इसको टायर को साइज़ भी अपग्रेड करने वाले हैं हम, 110/70 का डालने वाले हैं। तो इसका भी शोकर भी रिपेयर करने हैं। आप ये देख सकते हो कि इसके शोकर ये ऑयल लीकेज हो रहा है, और इधर का तो लगभग ठीक ही है, और इसका एक खोलते हुए बोल्ट भी टूट गया है, तो ये भी निकलवाना है। और साथ ही साथ अभी ये भी पेंट करना है। अब इसी को खोलता हूँ मैं, और ये स्विच भी चेंज करना है, आपको पता ही है जैसा कि। तो आप ही देख सकते हो टी प्लेट और ब्रैकेट खोल दिए गए हैं। इनको अभी मैं पेंट करने वाला हूँ। टायर अभी तक चेंज नहीं किया है, क्योंकि ट्यूबलेस वाली बाल बॉडी नहीं है, पर टायर आया हुआ रखा है। शोकर रिपेयर कर दिए हैं, आप देख सकते हो। तो इसको अभी मैं पेंट कर देता हूँ और दिखाता हूँ आपको। तो अभी आप देख सकते हो इसको पेंट कर दिया गया है, और पता नहीं धूप में कैसा आ रहा होगा वीडियो में, बट सामने से काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अभी आप देख सकते हो पेंट जॉब डन हो चुकी है, बिल्कुल क्लीन हो गया है। इसको भी मैंने पेट्रोल से साफ़ कर दिया है, और ये बोल्ट भी नया लॉक भी डाल दिया है। तो ये सारा कुछ इसका तो काम फाइनल हो ही गया है। बट तो आज फिर से काफ़ी रात हो चुकी है, और फ्रंट वाला टायर डाल दिया गया है। आप भी देख सकते हो कितना गंदा टायर डला हुआ था इसमें अभी तक, तो ये भी डाल दिया है। और शोकर का भी काम कर दिया है। आज बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाए, और ब्रेक का भी काम कंप्लीट कर दिया है, आप भी देख सकते हो। तो इसके जितने भी बॉडी पार्ट पैनल थे वो सारे पेंट होने के लिए जा चुके हैं। अभी आप देख ही पा रहे होंगे कोई बॉडी पार्ट नहीं लगा। नेक्स्ट डे। तो आज है डे 4, और डे 4 में मैं अभी ये लॉक डालकर निपटा हूँ। वैसे तो आज का जो मेन काम है वो पेंटर के पास जाकर हालचाल पूछना है कि क्या पार्ट कितने कहाँ तक काम पहुँचा, पेंट हुआ या नहीं हुआ। और इसमें हॉर्न भी लगाने हैं, वेंटोन हॉर्न। ये केबल किसी ने ये बहुत गंदी तरह से टेप मार रखा है, तो इसको भी टेप बढ़िया करके रिले लगाएंगे। 2 हॉर्न लगाने वाले हैं बढ़िया साउंड बनाने के लिए। और इसके अंदर अभी इंजन ऑयल नहीं डाला है, तो इंजन ऑयल डालेंगे और कूलेंट भी डालेंगे। तो आज इसको स्टार्ट भी कर देंगे फाइनली। लगता है आज पूरी कोशिश रहेगी कि आज इसको स्टार्ट कर दें। कूलेंट अभी इसके अंदर है नहीं, बाकी ब्रेकिंग का काम सारा कंप्लीट हो चुका है। मुझे लगता है शायद रिपेयरिंग का तो काम फाइनली हो गया है। तो अभी का सीन ऐसा है कि कूलेंट भी फिलअप कर दिया गया है, और इंजन ऑयल भी डाल दिया गया है, और साथ ही साथ आप भी देख सकते हो हेलेक्स के ओरिजिनल हॉर्न भी लगा दिए गए हैं। आपको एक बार इसकी ज़रा आवाज़ सुनवाई जाए। आतंक का दूसरा नाम हेलेक्स। तो अभी का अपडेट ये है कि पेंट तो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। पेंटर के पास से मैं अभी जस्ट होके आया हूँ। तो पेंट तो मुझे नहीं लगता कि आज ये सारा बॉडी के पार्ट मिल पाएंगे पेंट होने के बाद। तो कल मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। तो मैंने सोचा अभी मैं फ्री हूँ, तो क्यों ना ये जो उल्टे सीधे स्टिकर लगे हुए हैं इस पर ये सारे मैं खुद ही साफ़ कर लूँ, और जो बीच बीच में
आपने देख लिया होगा कि बोल्ट तक किसी ने पेंट कर दिए थे, तो मैं उसका पेंट हटा लेता हूँ। और ये जो उल्टे सीधे छोटी छोटी जगहों पर स्टिकर या टेप लगाए हुए थे, ये सारा हटाता हूँ ताकि सफाई आ जाए। बाकी बॉडी पार्ट आ जाते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। और ये मैं सामने से अभी इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने ये एहसास रियलाइज़ किया कि इतनी लंबी वीडियो बनने के बाद भी मैं आपके सामने से बात नहीं कर पाया। और एक और बात, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। मुझे नहीं पता कि एक पार्ट में आने वाला है या 2 पार्ट में आने वाला है, बट ये वीडियो बिना स्किप के देखना, क्योंकि आप जो इसके बाद से जब बॉडी पैनल आ जाएंगे तब आपको देखने को मिलेगा कि क्या इंटरेस्टिंग है, कौन सा कलर करवाया है। इतना पक्का कह सकता हूँ कि पीला कलर नहीं करवाया है, तो कहीं मत जाइएगा।